आप सबको मेरा नमस्कार। उपस्थित हूँ आपके सामने कुछ नई पंक्तियों के साथ, एक नई कविता के साथ। मेरी कविता का शीर्षक है शरद ऋतु की पूर्णिमा का चंद्रमा। सावन भादों की काली घटाएं छट चुकी हैं, सावन भादों की काली घटाएं छट चुकी हैं। बिजली की कड़क भी मानो, बिजली की कड़क भी मानो बादलों में मुंह छुपाए अदृश्य हो गई है, अदृश्य हो गई है। अंबर मानो नृत्य करते मोर पंखों की तरह, स्वच्छ नीली चादर ओढ़े मन मोह रहा है, स्वच्छ नीली चादर ओढ़े मन मोह रहा है। धरती मानो हरी ओढ़नी ओढ़े, धरती मानो हरी ओढ़नी ओढ़े अंबर को निहार रही है, अंबर को निहार रही है। चारों तरफ हरियाली है, फसलें लहलहा रही हैं। हल्की ठंडक लिए मंद पवन सर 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 सरसरा रही है। नीले अंबर में तारों की सुनहरी टिमटिमाती चादर बिछी है। नीले अंबर में तारों की सुनहरी टिमटिमाती चादर बिछी है। इसी टिमटिमाहट के बीच में, इसी टिमटिमाहट के बीच में शरद पूर्णिमा का चांद मानो सुनहरा थाल सजा है। शरद पूर्णिमा का चांद मानो सुनहरा थाल सजा है और संपूर्ण जीव मात्र को अपनी तरफ आकर्षित कर रहा है। मन चाहता है चांद के बीच में छुप जाऊं, सो जाऊं, लोटपोट हो जाऊं। इस सुनहरी छटा को देख लेखिका प्रफुल्लित हो रही है, भाव विभोर हो रही है, पुलकित हो रही है, पुलकित हो रही है। धरती माँ तो मानो, धरती माँ तो मानो स्वयं चकोर की तरह पलकें फैलाए, पलकें फैलाए चांद को निहार तृप्त हो रही है, तृप्त हो रही है, तृप्त हो रही है। चांद मानो धरती पर बह रही नदियों, नालों, पोखरों, झीलों, तालाबों और समुंदरों में, तालाबों और समुंदरों में अपने प्रतिबिंब को निहार मुस्कुरा रहा है, धन्य हो रहा है, धन्य हो रहा है, धन्य हो रहा है। और ये सभी जल स्रोत चंद्रमा की स्वर्ण बिखेरती इस छटा को देख अपने सीने में समा लेना चाहते हैं, अपने सीने में समा लेना चाहते हैं। दिल में बसा के खोना नहीं चाहते हैं, दिल में बसा के खोना नहीं चाहते हैं। इस अनुपम छटा को देखने के लिए, इस मनोरम दृश्य को देखने के लिए जीव मात्र तो क्या, जीव मात्र तो क्या स्वयं नारायण भी खुद को रोक नहीं पाते हैं, खुद को रोक नहीं पाते हैं। और वृंदावन में चंद्रमा की 16 कलाओं के साथ, और वृंदावन में चंद्रमा की 16 कलाओं के साथ खेलते हैं, चंद्रमा की 16 कलाओं के साथ खेलते हैं और गोपियों के संग रास रचाते हैं, गोपियों के संग रास रचाते हैं। आगे गोपियाँ क्या महसूस करती हैं इन पंक्तियों के माध्यम से सुनिएगा। कि अंबर ने ओढ़ी है नीली चदरिया, कि अंबर ने ओढ़ी है नीली चदरिया, चंदा ने ओढ़ी है सोने की चदरिया, चंदा ने ओढ़ी है सोने की चदरिया। धरती ने ओढ़ी है, कि धरती ने ओढ़ी है हरी चदरिया, कि धरती ने ओढ़ी है हरी चदरिया।
प्रकृति ने ओढ़ी है हरी चदरिया। ओ मेरे दिल पे भी गिरी जो, ओ मेरे दिल पे भी गिरी जो, सुंदर चांद की छटा की बिजुरिया, सुंदर चांद की छटा की बिजुरिया। क्या कहती है? मेरे कान्हा ने बजाई जो प्रेम की बांसुरिया, मेरे कान्हा ने बजाई जो प्रेम की बांसुरिया। सभी प्रकृति प्रेमी जो हुए हैं बवरिया, सभी प्रकृति प्रेमी जो हुए हैं बवरिया। सभी जीव मात्र पतंगे और भरमरे सभी, सभी जीव मात्र पतंगे और भरमरे सभी। मोहित हुए हैं सब, मोहित हुए हैं सब इस मनोरम दृश्य से, मोहित हुए हैं सब इस मनोरम दृश्य से। आनंदित हुए हैं सब, आनंदित हुए हैं सब इस मनोहर दृश्य से, इस मनोहर दृश्य से। आनंदित हुए हैं सब इस मनोहर दृश्य से। गोपियाँ अपने दिल की बात भगवान श्री कृष्ण से कह रही हैं, भाव विभोर हो रही हैं, पुलकित हो रही हैं और अपने आप को धन्य और कृतार्थ महसूस कर रही हैं इस धवल चांदनी छटा में, क्योंकि वो जानती हैं ये सब भगवान की लीला है, भगवान श्री कृष्ण की लीला है। वो जब चाहें जैसे चाहें इस प्रकृति को, इस धरा को अपने हिसाब से चलाते हैं। इन ऋतुओं में भी उन्हीं का वास है। तो आगे सुनिएगा कि ए मेरे कान्हा, ये समय हमेशा के लिए रुक जाए, थम जाए, ठहर जाए, बार बार लौट आए, बार बार लौट आए, कोटि कोटि बार लौट आए, बार बार लौट आए, कोटि कोटि बार लौट आए। मोर म्याऊं म्याऊं चातक पीऊ पीऊ, मोर म्याऊं म्याऊं चातक पीऊ पीऊ, चातक पीऊ पीऊ। चकोर भी टकटकी लगाए, चकोर भी टकटकी लगाए, यही चाहे यही चाहे यही चाहे। चकोर भी टकटकी लगाए, यही चाहे यही चाहे यही चाहे। इन्हीं पंक्तियों के साथ मैं अपनी कविता को, अपनी पंक्तियों को, अपने शब्दों को विराम देती हूँ। आपको मेरी पंक्तियाँ कैसी लगी कमेंट करिएगा प्लीज़। मिलती हूँ कुछ और अन्य पंक्तियों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।